दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स इन हिंदी में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा नुस्खा जो किसी भी तरह की खांसी, जैसे सूखी खांसी, पुरानी खांसी या बलगम वाली खांसी, किसी भी तरह की खांसी के लिए एक रामबाण इलाज है। लेकिन दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप मेरी हर नई वीडियो से अपडेट होते रहे। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने इस जो हमारा काढ़ा है इसको बनाने के लिए मैंने क्या क्या लिया है। हमें चाहिए आधा कप पानी, दालचीनी, काली मिर्च और शहद। जो काढ़ा है हम उसे बनाने के लिए सबसे पहले जो हमारा पानी है हम उस पानी को एक पैन में डालकर गर्म करेंगे 2 से लेकर 3 मिनट तक। और जब ये पानी पक जाएगा तब हम इसमें जो हमारी काली मिर्च है और जो दालचीनी है वो हम इसमें डालेंगे। दोस्तों, अगर आपके पास दालचीनी पाउडर है तो आप वो भी इसमें डाल सकते हैं, या फिर अगर आपके पास दालचीनी स्टिक है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो हमारी काली मिर्च है आप इनको पीस कर डालें, जिससे कि इनका जो अंदर का है इनकी अंदर की प्रॉपर्टीज है, जो इनके गुण है वो पानी में अच्छी तरीके से मिक्स हो पाए। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जो हमारा पानी है मैं उसको एक पैन में डाल लेती हूँ। हम इसको उबलने के लिए रख देते हैं और जब तक हमारा पानी उबलता है तब तक हम अपनी काली मिर्च को क्रश कर लेते हैं। तो जो हमारी काली मिर्च है मैंने उसको क्रश कर लिया है, और जो दालचीनी का 1 इंच लगभग इतना लंबा टुकड़ा जो हमारा था मैंने उसको भी टुकड़ों में तोड़ लिया है। और आप देख सकते हैं कि जो हमारा पानी है वो भी बॉईल हो चुका है। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, एक छोटा टीस्पून काली मिर्च हमें सिर्फ इतनी डालनी है क्योंकि इसका टेक्सचर काफ़ी तीखा होता है, इसलिए इसको थोड़ा ही डालेंगे। और जो ये हमारा 1 इंच लंबा टुकड़ा दालचीनी का था वो भी मैं इसमें डाल देती हूँ। दोस्तों, हमें इसको तब तक बॉईल करना है जब तक कि जो ये हमारा पानी है ये उबलकर आधा ना रह जाए, एक डोज के बराबर। तो दोस्तों, जब तक ये पकता है तब तक हम वेट करते हैं इसके पकने का। उसके बाद इसको ठंडा होकर हम इसको गिलास में निकालेंगे और इसमें जो हमारा शहद है वो हम इसमें मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों कि जो हमारा पानी है वो उबलकर आधा रह गया है। तो मैं अब गैस को जो है बंद कर देती हूँ और इसका हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए वेट करेंगे। तो दोस्तों, जो हमारा काढ़ा है वो बनकर तैयार हो चुका है और पकने के बाद जो हमारा आधा गिलास पानी था, आधा कप पानी था, वो इतना रह गया है। तो ये जरूरी है कि ये काढ़ा जितना ज़्यादा पकेगा ये उतना ही इफेक्टिव होगा, क्योंकि जितना ज़्यादा पकेगा इसमें जो हमने इंग्रेडिएंट्स डाले हैं उनके गुण इसमें इतने ही ज़्यादा आएंगे। तो अब हमें इसमें क्या मिक्स करना है, अब हम इसमें शहद मिक्स करेंगे। शहद हमें इसमें ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, आधा टीस्पून के लगभग हमें इसमें शहद मिक्स करना है। दोस्तों, शहद हम इसमें इसलिए मिक्स कर रहे हैं क्योंकि ये एक एंटीऑक्सीडेंट्स होता है, और ये आप जानते भी होंगे कि जब खांसी वगैरह होती है तो बहुत पहले से ही हमारे जो बड़े हैं वो शहद का इस्तेमाल करते थे। तो इसलिए हमने इसमें शहद मिक्स किया है, और इसके जो गुण हैं वो तो एक हैं ही अलग चीज़, और जो हमारे बड़ों का विश्वास है वो भी इसमें से एक चीज़ है। और काली मिर्च जो हमारी है और दालचीनी है, उन दोनों का टेक्सचर भी ऐसा ही है। वो दोनों भी एक एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज हैं जो हमारे लिए खांसी को तो दूर करती ही हैं, इसके अलावा भी वो हमारे शरीर को काफ़ी फायदे देती हैं। तो दोस्तों, आप इस ड्रिंक को पिएं, इसको हल्का गुनगुना करके पिएं और थोड़ा थोड़ा एक सिप में थोड़ा थोड़ा करके पिएं, क्योंकि आप इसको जितना आराम से पिएंगे इसका असर उतना ही ज़्यादा अच्छा होगा। और दोस्तों, ये ड्रिंक आपको किसी भी तरीके की खांसी से बहुत जल्दी आराम दिला देगी, क्योंकि ये एक देसी नुस्खा है, एक घरेलू उपचार है। तो इसमें जो हमने चीज़ें यूज की है वो भी आपको अपने किचन में आराम से। तो दोस्तों, आप इसे एक बार ट्राई जरूर करें और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें। आप इसका कंटिन्यू इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि सर्दियां हैं तो अब इसका इस्तेमाल आप एज यूजुअल भी कर सकते हैं, एक ड्रिंक के तौर पर भी कर सकते हैं। ये आपको सर्दी की अन्य समस्याओं से भी बचा कर रखेगा। तो दोस्तों, आप इसे ट्राई करें और खुश रहें। दोस्तों, आपको आज हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट कर जरूर बताएं। मैं आप तक और बेहतरीन वीडियोज पहुंचा सकूं, इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरी वीडियोज को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें, जिससे इस रेमेडीज का फायदा और लोग भी उठा सके। तो दोस्तों, मैं आपके साथ जल्दी ही मिलती हूँ एक नई वीडियो एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप खुश रहें, अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें। धन्यवाद दोस्तों।